हेलो गाइस, तो आप सबका आपको मालूम ही था नए चैनल पे अपने कुछ तो नया आने वाला है। तो हमारा पीसी आज बिल्डअप होने वाला है, तो सब लोग देखेगा कैसे कैसे हम लोग पीसी बिल्डअप करते। तो चलो शुरुआत करते। तो ये गाइस हमारा कैबिनेट उतर गया अपने बॉक्स से तैयार होने के लिए। ये कुछ कागजात जो किसी काम के नहीं है हमारे। और ये हमारे इंजीनियर साहब, इनके पास कुछ काम होगा तो अमोल पवार कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये देख रहे हो गाइस कैबिनेट कॉर्सर का कैबिनेट है, स्पेक 05 कार्बिट सीरीज का। ये आपको लेना है तो इसकी भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं गाइस, आपको लेना हो तो ये रहा उसका पावर बटन गाइस। देखो हमारे इंजीनियर साहब आपको समझाएंगे। ऑक्स माइक रीसेट का बटन। ऐसा कुछ दिखता है गाइस हमारा कैबिनेट। एलन की भी है। ये देखो ये भी मिला है गाइस, ऐसे कुछ तो मिला है, हमें नहीं पता कोई बात है। चलो गाइस एटी पैक को ओपन करते हैं अभी। तो गाइस फटाफट सपोर्ट कीजिए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब तो करो गाइस, चैनल को शेयर करो अपने फ्रेंड के साथ गाइस, और लाइक करो वीडियो को। ये पावर सप्लाई एंटेक 700 वॉट। तो गाइस फटाफट कमेंट में सजेस्ट कीजिएगा कौन से गेम नए नए खेलूं मैं अभी पीसी पे। पबजी तो खेलेंगे, पबजी अनबैन होने के बाद अभी भी खेल रही है हम। अभी न्यूज़ तो आ रही है पबजी जल्दी अनबैन होएगा। तो पीसी गेम्स कौन से खेलूं वो भी आप सजेस्ट करो। तो कुछ पार्ट्स लग रहे हैं हमें हमारे पीसी में। सब स्क्रूज आए हुए हैं। ये हार्ड डिस्क के स्क्रूज, ये बोर्ड के स्क्रूज, ये कूलिंग फैन के स्क्रूज है, ये फैन के। पीसी बिल्डअप हो रहा है गाइस हमारा। AMD Ryzen 7। प्रोसेसर है गाइस, ये कुछ इसका मैनुअल है। ये इसका cooling fan। गाइस भाई खुलना नहीं है क्या मालूम, गलत ही पैकिंग करके रखी है अभी जरा। खुल गया गाइस। तो जस्ट हमें देखना है, बट इसकी कुछ जरूरत नहीं है हमें। हमारे पास है मास्टर का ये रहा गाइस प्रोसेसर फैन। हाँ इसकी कुछ हमें जरूरत नहीं है। अभी नहीं है, भी नहीं है, नहीं है ही नहीं क्या? जरूरत ही नहीं है अरे हमारे पास। मैं किट अब हमने बाद में दिखेगी इसको इधर लेकर उसको। रुको गाइस कुछ तो नया आ रहा है उसको दिखाएंगे गाइस। ये रहा ब्लर हो रहा है। अभी दिखा ना। हाँ देखो ये है गाइस राइजन का। क्या है ये राइजन का? Ryzen 7। हो गया गाइस। और ये रहा गाइस और उसका इसकी माँ, क्या है यार, इसकी माँ। अभी सब इसकी माँ फैमिली आने वाली है धीरे। हाँ ये गाइस ये देखो इसको क्या कहते हैं? मदरबोर्ड है गाइस, गीगाबाइट का। इसमें अभी प्रोसेसर लगाया जाएगा, वो आपको दिखाया था ना राइजन का, तो बस लगाया जाएगा अभी इसमें।
चिट्टी के बॉडी में कैसे प्रोसेसर लगाया था वैसे प्रोसेसर लगाएंगे इसमें। हैवी है, फुल ऑन हैवी है। ओके, देखो गाइस, इसको इधर सेटअप किया जाएगा इसमें। ये गाइस इसमें ये फिट हो चुका है हमारा प्रोसेसर। अभी गेम एकदम मक्खन चलने वाली है गाइस हमारी। ये बोर्ड के साथ अटैच हो चुका है Processor गाइस, attach हो चुका है। अटैच हो चुका है गाइस। और ये पंखा दादा को हम साइड में रख देते हैं। इसके साथ ये स्टिकर भी आया हुआ है Ryzen 7, जो हम ये कैबिनेट के फ्रंट में फ्रंट में लगाएंगे। गाइस, जैसे हमारे पुराने वाले पीसी के आगे लगाया है। चलो गाइस, तो आगे हम दिखाते हैं आपको क्या क्या होने वाला है कुछ ही देर। गाइस ये कूलर मास्टर क्विड लाइट 120 विद अल्ट्रा लो प्रोफाइल ड्यूअल चेंबर टेक्नोलॉजी। देखते हैं इसमें क्या क्या है गाइस। ये क्या करता है? प्रोसेसर के ऊपर बैठाएंगे, वो प्रोसेसर का फैन नहीं यूज करेंगे। हमें अभी ये फिक्स करना है, बोर्ड को लगाना है। ये देखो गाइस, फिक्स करने वाला है आप अभी। जो प्रोसेसर के ऊपर लगेगा, हाँ, ये देखो ये इसका कूलिंग का, कूलिंग का गाइस। इसके साथ ये फैन। इसको हम ये फैन भी गाइस मिला है हमें इसके साथ। तो हम मिलते हैं इसको अटैच करने के बाद आपको। कभी मैनुअल फेक मत देना, मैनुअल भी बहुत ज़रूरी चीज़ होती है इसमें। आपको कुछ समझ नहीं आएगा तो यही काम देता है। तो मिलते हैं गाइस थोड़ी देर बाद, थोड़ा फिक्स करते। हमारा वर्क इन प्रोग्रेस है, जल्दी मिलेंगे। यूपीसी के साथ काम चल रहा है गाइस। थोड़ा सा ये सेटअप होने के बाद फिर से आएंगे गाइस, मिलते हैं गाइस। तो गाइस हम लोग मदरबोर्ड अभी फिक्स करने जा रहे हैं मशीन में। तो गाइस मिलते हैं अगला जो मशीन हम लोग का जो अटैच करते हैं गाइस, स्क्रू अटैच कर रहे हैं हम लोग। ये गाइस हम लोग पीसी की मरम्मत कर रहे हैं, मतलब उसको ये कूलिंग देने के लिए वो लिक्विड डालते हैं, वो लिक्विड डाल रहे हैं गाइस। थर्मल एक्सॉस्ट ऐसे ही कुछ तो बोलते गाइस। अभी हम क्या लगाने वाले? तो लगा दिया है और लगाने वाले ना। प्लास्टिक का क्या है, निकलना जरूरी है, निकल देना गाइस, तो जल की कुछ तो हो जाएगा अंदर। क्या इसको क्या कहते हैं? हाँ भाई, गाइस इसको लगाने के बाद आपको दिक्कत है गाइस। हमारे अभी ये फैन सेटअप कर दिए है कैबिनेट पे। धीरे धीरे सब काम होने वाला है, वर्क इन प्रोग्रेस गाइस। मिलते दूसरा कंपोनेंट सेट करने के बाद। तो H100R का ये फैन है, ये क्या है बताओ इंजीनियर साहब, इसको क्या कहते हैं, इसका क्या है वजूद क्या है इसमें इसका? देखो भाई सेट कर रहे इसको, जगमग करेगा बाद में, मतलब जो कुछ है। तो मिलते हैं गाइस इसको सेटअप करने के बाद। DDR4 8GB
3000 megahertz. Included view SSD solid SATA drive 500 GB. काफी लाइट वेट है उसका मैन्यू वारंटी का ये फिक्स करते रिमूव बिफोर इंस्टॉलिंग तो ये गाइस अभी अब तक काम हमारा हो काम- चुका है हाँ जस्ट ग्राफिक कार्ड और केबलिंग करना है थोड़ी देर में पीसी रेडी होने वाला है गाइस।